अच्छा जी, तो हमारे पास नए जो अनबॉक्सिंग वीडियो है वो हमारे पास आ चुकी है, जो कि TWS i12 की आप लोग देख सकते हो। यार ये काफ़ी सस्ते एयरपॉड्स हैं और लिटरली अगर मैं इनको पाकिस्तान के सबसे सस्ते एयरपोर्ट्स भी कहूँ तो मैं गलत नहीं होऊंगा, मुझे यकीन है। और यार ये जो एयरपॉड्स है ना वाकई बहुत सस्ते हैं। इनका मैं सिर्फ एक ओवरव्यू आपको दिखा रहा हूँ शॉर्ट में, ठीक है। ये आप इसकी लुक चेक कर सकते हो भाई, कितनी कमाल लुक में है ये। और आपको एक एयर भी निकाल के दिखा सकता हूँ। और इसकी जो प्राइस है मैं इस वीडियो में आपको नहीं बताऊंगा, इसके लिए प्रॉपर वीडियो में लॉन्ग वीडियो रिकॉर्ड कर लिया आज। ये कहूँगा सब्सक्राइब कर लो चैनल को, स्टे ट्यून्ड हो, जो बहुत जल्द वीडियो आ रही है और बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, लाजमी देखनी है। गुड बाय।